सब्सक्राइब करिए श्री होम्यो यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए। नमस्कार दोस्तों, श्री में के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं डॉक्टर आनंद। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं एक कफ सिरप के बारे में जो कि बिना किसी साइड इफेक्ट के, बिना किसी हार्मफुल इफेक्ट के आपको, आपके बच्चे के लिए, आपकी पूरी फैमिली के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन साबित हो सकती है। क्योंकि जो मौसम चल रहा है, ये दिसंबर चल रहा है और दिसंबर में कड़ाके की ठंड पड़ेगी, फिर जनवरी आएगा और आपके घर में इस मेडिसिन का होना बहुत जरूरी है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ इस कफ सिरप के बारे में जो कि WSI यानी कि श्वेबे कंपनी की तरफ से आती है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए और जानिए कि कफ सिरप क्या है और आप इसको कैसे यूज कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर से हिट कर लीजिए ताकि हमारी अगली वीडियो के आने पे आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। तो जैसा कि मैंने बताया कि मौसम बहुत कड़ाके की ठंड का है और ठंड में चाहे वो मेल हो, चाहे वो फीमेल हो, चाहे वो बच्चे हो, सभी के कफ यानी कि सर्दी खांसी जुकाम लगा रहता है, बुखार भी चढ़ जाता है और बच्चे खांसने लगते हैं, बड़े भी खांसने लगते हैं और ये बहुत ही अटपटा सा लगता है जब भी हम कभी काम पे जाते हैं, चाहे वो ऑफिस में हो या कोई बिजनेस में हो या महिलाएं जब किसी पार्टी वगैरह में जाती हैं और खांसते रहें तो अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगता। ठीक उसी तरीके से बच्चे अपने जो स्कूल में जाएं या कॉलेजेस में जाएं और वहाँ अगर खांसते रहें तो बहुत ही ऑड फील होता है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि इलाज करवाओ यार। तो आज मैं बताने वाला हूँ आपको इस मेडिसिन के बारे में। ये है कफ सिरप जो कि श्वेबे कंपनी की तरफ से आता है और अगर मैं इसका नाम बताऊं तो इसका नाम है टुस्टिन कफ सिरप और यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है नो साइड इफेक्ट। तो ये कफ सिरप का नाम है टुस्टिन कफ सिरप जो कि आता है श्वेबे कंपनी की तरफ से। श्वेबे एक बहुत ही जानी मानी कंपनी है इंडिया में जो कि जर्मन मेडिसिन भी बनाती है और इंडियन में भी मेडिसिन बनाती है। आइए करते हैं किसकी अनबॉक्सिंग में आपको यहाँ पर एक 100 ml की ये बोतल मिलेगी। इसको मैं करता हूँ साइड में और यहाँ पर आपको कुछ इसके पेपर वर्क मिल जाएंगे। तो मैं करता हूँ इसको साइड में और यहाँ पर आप ये देख सकते हैं ये कफ सिरप। और इस कप सिरप की अगर मैं क्वांटिटी की बात करूं तो जैसा मैंने बताया 100 ml की इसकी क्वांटिटी यानी कि 100 ml की शीशी में आती है। और अगर मैं बात करूं इसके कंटेंट के बारे में कि आखिर इसमें कौन कौन सी मेडिसिन पड़ी हुई है तो इसमें जो सबसे पहली मेडिसिन पड़ी हुई वो है एंटीमोनियम सल्फ, जिसको हम एंटिन सल्फ भी बोलते हैं। अगली मेडिसिन की बात करूँ तो आती है ब्रायनिया अल्बा। ब्रायनिया अल्बा आप सभी जानते हैं सर्दी खांसी जुकाम के लिए वन ऑफ द बेस्ट मेडिसिन इन होम्योपैथी और इसके साथ साथ ये एंटी वायरल मेडिसिन भी है। अगली मेडिसिन की बात करूं तो आती है ड्रोसेरा। बार बार ठसके आना, बार बार खांसी आना और खांसी के साथ साथ गला ये पूरा सूख जाना, एकदम ड्राई सा लगा रहना, ये मेडिसिन ड्रोसेरा मेडिसिन काफी अच्छा इफेक्ट देती है इस मेडिसिन, इस सिम्टम्स के ऊपर। अगली मेडिसिन की बात करूं तो आती है यूकेलिप्टस। आपने यूकेलिप्टस के लंबे लंबे पेड़ देखे होंगे और ये सुना होगा कि यूकेलिप्टस अपने आसपास की सभी जितना भी वाटर होता है उसको सोख लेता है, उसको अपने अंदर ले लेता है। तो ये मेडिसिन भी वैसे ही असर करती है जब आपके पूरी गले में बहुत ज्यादा खांसी के साथ साथ कफ के साथ साथ आपको बहुत वेट महसूस हो, पूरा गला एकदम भरा भरा सा महसूस हो, कफ बहुत ज्यादा भरा है, बार बार खांसी आ रही है और गीला कफ, सूखी खांसी नहीं, यहाँ पे हम गीली खांसी की बात कर रहे हैं। तो गीली खांसी के लिए यहाँ यूकेलिप्टस काफी अच्छा वर्क करती है। अगली और आखिरी मेडिसिन की बात करूं तो आती है इपीकॉक। आप जानते हैं कि जब हमें बहुत सारी बार खांसी आती है तो खांसते खांसते लोगों को उल्टी आ जाती है, कभी कभी खांसते खांसते लोगों को अस्थमा आ जाता है, अस्थमा का अटैक आ जाता है। तो यहाँ पर इपीकॉक बहुत अच्छा इफेक्ट देती है, बहुत अच्छे रिजल्ट देती है जब हमें बहुत ज़्यादा खांसी आते आते उल्टी हो जाए या अस्थमा का अटैक आ जाए। तो ये सारी जो कॉम्पोजिशन है उसमें बहुत अच्छा मिश्रण बनाया गया है इस सिरप के रूप में। अब हम बात करते हैं इसकी डोजेस के बारे में। तो यहाँ पर आप 2 से 3 चम्मच आप दिन में इसको 2 बार या 3 बार आप इसको यूज कर सकते हैं। सुबह दोपहर शाम 2 चम्मच ले लीजिए। बच्चों के लिए इसका आधा कर दीजिए यानी कि सिर्फ 1 चम्मच दीजिए बच्चों को सुबह दोपहर और शाम। तो इससे काफी अच्छे इफेक्ट पड़ेंगे। और यहाँ पर आपको बता दूं मैं कि बहुत सारे जो कफ सिरप आते हैं मार्केट में एलोपैथीज में, वहां पर आपको ऐसी मेडिसिन रहती है जिसमें बच्चों को डलनेस आती है, नींद आ जाती है और बहुत साइड इफेक्ट्स रहते हैं। क्योंकि बच्चे जब पढ़ाई करते हैं तो पढ़ते पढ़ते उनको नींद आ जाती है अगर वो कफ सिरप यूज कर रहे हैं तो। बट यहाँ पर
तो स्टिल कफ सिरप में ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये पूरी तरीके से आपको विदाउट एनी साइड इफेक्ट मेडिसिन मिलती है, तो इसमें कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। और इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि इसके यूज करने से पहले आप इस मेडिसिन को अच्छी तरीके से शेक कर लीजिए, अच्छी तरीके से हिला लीजिए और उसके बाद चम्मच में निकाल के बच्चों को दीजिए या आप इसको ले सकते हैं। अगर मैं इसकी MRP की बात करूं तो ये मात्र 77 रुपीज यानी कि मात्र 77 रुपए में आपको ये मेडिसिन मिल जाती है। अगर आप इस मेडिसिन को बाई करना चाहते हैं या खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिए या फिर हमारी वेबसाइट यानी कि www.shrihomeo.com पर चले जाइए और वहां से आप इस मेडिसिन को बाई कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जैसे कि व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे और ट्विटर पे। तो मैं डॉक्टर आनंद मिलता हूँ आपसे इसी तरह की अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।